लोग कितने सौभाग्यशाली होंगे जिन्होंने श्री कृष्ण को साक्षात देखा होगा और उनकी मधुर बांसुरी की धुन सुनी होगी। आप कभी सोच सकते हैं कि आप आज भी श्री कृष्ण की बांसुरी की धुन सुन सकते हैं? नहीं सोचा ना, लेकिन आप सुन सकते हैं। वृंदावन के पास एक जगह है जिसका नाम है वंशी वट। वहाँ पर एक वृक्ष है जिससे कहते हैं कि बांसुरी की आवाज आती है अगर आप कान लगाकर सुने तो। क्योंकि श्री कृष्ण जब छोटे थे तो वहाँ पर पूरा दिन बैठकर बांसुरी बजाया करते थे, अपने दोस्तों को और गायों को वहीं पर बुला लिया करते थे। और कुछ लोगों को वहाँ से ढोल की भी आवाज सुनाई देती है, क्योंकि श्रीमद् भागवत पुराण के अनुसार वहाँ पर श्री कृष्ण ने और राधा रानी ने रास रचाया था। अगर आप भी चाहते हो कि आप श्री कृष्ण जी की बांसुरी की आवाज सुने तो इस जगह पर जरूर जाइएगा।